हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल दी एग्ज़ाम हेल्पर में। तो दोस्तों, इस वीडियो में जो आपका एनटीपीसी का टाइपिंग होने वाला है उसके लिए देखिए ये कुछ दिख रहा होगा आपको, बहुत सारा मतलब क्या ही कर दिया है। ठीक है, तो ये बताने वाला हूँ। साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो आपका सिटी इंटीमेशन स्लिप है वो आज कितने बजे तक आ सकता है और उसमें क्या क्या चीज़ें आपको देखने को मिलने वाली है। साथ ही साथ अभी मैं 3 कीबोर्ड से टाइपिंग करने वाला हूँ, एक साथ तीनों कीबोर्ड कनेक्टेड है। ठीक है, तीनों की लाइट जल रही है, आपको दिख रहा होगा। तीनों कनेक्टेड है, तीनों से टाइपिंग करूँगा, एक एक सेट लगाऊंगा। ये सॉफ्टवेयर खुला हुआ है, 10-10 मिनट के 3 सेट लगाऊंगा और ये बताऊंगा कि आपको वहाँ पर कौन सा सॉफ्टवेयर मिलेगा। और जो कीबोर्ड है ये बिल्कुल नया है, अभी पूरा बताऊंगा। ठीक है, टाइपिंग करने के बाद जो रिजल्ट आएंगे वो बताऊंगा और ये बताऊंगा कि कौन सा कीबोर्ड बेस्ट है और किस कीबोर्ड की क्या खासियत है और किस कीबोर्ड में मुझे प्रॉब्लम आई और वहाँ पर आपको किस तरीके का कीबोर्ड जो है मिल सकता है। तो ये कुछ है यार दोस्तों, ठीक है, जो आपके सामने। तो चलिए करते हैं टाइपिंग, 10-10 मिनट के 3 सेट लगाते हैं और दिखाता हूँ आपको कि क्या रिजल्ट निकल कर आता है, किस कीबोर्ड से बेटर रिजल्ट निकल कर आता है, किस कीबोर्ड में क्या प्रॉब्लम है। ठीक है, तो चलिए टाइपिंग करता हूँ, फिर आपके साथ मिलते हैं रिजल्ट के साथ। ठीक है, चलिए कि दोस्तों अभी मैं जो है इस कीबोर्ड से टाइपिंग करने वाला हूँ। जेब्रॉनिक्स का ये कीबोर्ड आपको दिख रहा होगा। ठीक है, तो चलिए मैं टाइपिंग स्टार्ट करता हूँ। ठीक है, और इसके बाद रिजल्ट आएगा वो बताता हूँ। तो आपको वहाँ पर स्पीड दिख रही होगी बगल में। ठीक है, तो वो आप देखते रहिएगा। मैं बीच बीच में वीडियो रोक दूंगा क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो जाएगा, तो मैं रोक रोक के आपको दिखाते जाऊँगा बीच बीच में। ठीक है, तो देखिए दोस्तों, आपको ये दिख रहा होगा टाइपिंग स्पीड मेरी यहाँ पर चल रही है। ठीक है, थोड़ा रोक भी दिया मैंने आपके लिए, स्पीड आपको दिख रही होगी। ठीक है, तो आप देखते रहिएगा, है ना। मैं बीच बीच में इसको पॉज चालू करते रहूँगा, है ना, तो आप देखते रहिएगा। तो दोस्तों इस कीबोर्ड की आपको स्पीड दिख रही होगी, है ना। अभी लास्ट में बताऊंगा कि कितनी क्या स्पीड है, तो आप देख सकते हैं। अभी मैं फिर से पॉज कर रहा हूँ वीडियो। तो देखिए दोस्तों, अभी ये हो गया था। अभी पता ही नहीं कौन सा वाला चल रहा था। अभी एक सेकंड, कैन नॉट टेल। तो देखिए इसको स्क्रॉल करने भूल जाता हूँ क्योंकि अपने आप नहीं चलता ये। कैन नॉट टेल दिस और ये ट्रुथ, यहाँ पर थे हम। ठीक है, तो यहाँ से दोबारा करते हैं। तो देखिए स्पीड गिर गई मेरी कितनी। अब फिर से मेरे को बनाना पड़ेगी स्पीड, है ना। तो ये इसमें दिक्कत है, भूल जाते हैं उसको, लाइन जैसे अपन करते हैं ना। तो देखिए दोस्तों, बस लास्ट लाइन बची है मेरी, तो इसमें गलतियाँ काफ़ी हुई है दोस्तों। कीबोर्ड थोड़ा बताऊंगा अभी क्या दिक्कत है कीबोर्ड में, बाकी टाइपिंग करने में मज़ा आता है इसका। ठीक है, अभी बताऊंगा एक एक कीबोर्ड का करके, एक एक कीबोर्ड को बताता हूँ और फिर स्कोर दिखाता हूँ। तो आप देख रहे हैं मेरा ये पूरा पैसेज हो गया, यहाँ पर खत्म हो गया। अभी भी 42 सेकंड बाकी है, तो स्पीड मेरी गिर जाएगी। देखिए 50 है अभी, तो थोड़ी देर बाद ये गिर जाएगी, है ना। देखना अभी गिरेगी ये, देखिए अभी गिरने वाली है बस। देखिए 49 हो गई, तो आपको दिख रहा है, तो इस वजह से स्पीड कम जाती है। अब देखिए इस कीबोर्ड के बारे में बता देता हूँ मैं। तो देखिए ये कीबोर्ड जो आपको दिख रहा है ये जेब्रॉनिक्स का कीबोर्ड है। ठीक है, आपको दिख रहा होगा ये पूरा छोटा सा कीबोर्ड है, बहुत। देखिए मतलब बर्ड देखिए आपको यहाँ, ये देखिए जेड के बगल में कौन सा है, ये यूरो का निशान टाइप का है। ठीक है, और रुपए भी बोलते हैं इसको। और देखिए शिफ्ट कितना छोटा है इसका, देखिए शिफ्ट ये है। ठीक है, और यहाँ देखिए इतना छोटा है। तो जबकि आप शिफ्ट के बाद साथ दबाते ना, तो इसमें ये वर्ड चेंज है, ये एक्स्ट्रा ही ऊपर होता है। तो इसको क्या दिक्कत होती है टाइप करने में, गलती ज़्यादा होती है इससे। बट आगे कीबोर्ड क्या नया है, तो मतलब बटन प्रेस होने में क्या ईजी है, मतलब आराम मजा आता है इसमें बटन टाइप करने में। ठीक है, देखिए कितना ईजिली प्रेस हो रहा है ना। तो बाकी कीबोर्ड नया है तो इस चक्कर, बाकी बहुत कंजेस्टेड कीबोर्ड है। इसको मैं पहले लाया था जब मेरा कीबोर्ड नहीं था टाइपिंग करने के लिए, तो तब का नया रखा था, तो मैंने अभी निकाला है। इससे भी टाइपिंग करके देखता हूँ कि मतलब, क्योंकि हर कीबोर्ड से टाइपिंग करके जाना आपको पता नहीं कैसा मिला। ठीक है, तो ये नया है, तो ये आपको दिख रहा होगा इस तरीके का स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो देखिए दोस्तों मैं अभी आपको इसका रिजल्ट दिखाता हूँ, थोड़ा जूम करता हूँ, इससे आपको दिखेगा ये। ठीक है, आपको दिख रहा होगा ये। ठीक है, एडजस्ट कर लेना। तो देखिए यहाँ पर 46 यानी 468 के समथिंग वर्ड टाइप की 46, तो लगभग 23 गलतियाँ मेरी माफ हो जाएंगी, 5%। और गलती कितनी हुई टोटल 67, दिख रहा है आप, मतलब कितनी 23 थी, मतलब डबल गलती, मतलब फेल हो गया इसमें। ठीक है 85 और ये, क्योंकि मैं बता रहा हूँ ना इसमें। और आपके सामने वीडियो बना रहा था, तो और क्या है, वीडियो के चक्कर में गलती हुई, बाकी रात को सही आया था ऐसे, मतलब पास हो रहा था मैं। आपके चक्कर में हो गया, मतलब थोड़ा रोका वगैरह था और इस टाइप से। तो और ये कीबोर्ड में भी थोड़ी दिक्कत है, बाकी स्पीड टाइपिंग करने में इसमें मजा आता है। अभी एक आध दिन और करके दिखाऊंगा आपको, मतलब रात शाम को करूँगा कल, तो इसका रिजल्ट बताऊंगा, फिर बताऊंगा। ठीक है, तो ये था इस कीबोर्ड का। चलिए तो इसको हम करते थे साइड में। अब उठाते हैं ये वाला कीबोर्ड, जो कि सबसे, चलिए ये वाला उठाते हैं पहले, जिससे मैं रेगुलर करता हूँ। ठीक है, ये वाला, ये इंटेक्स का है, आपको दिख रहा होगा। थोड़ा पीछे लेते हैं इसको। ठीक है, तो ये इंटेक्स का है, इसमें ये थोड़ा स्पेस अच्छा है। ठीक है, और बटन भी ठीक है, बट क्या थोड़ा पुराना ना, तो ये बटन मतलब
प्रेस होने में क्या है, थोड़ा देखिए मतलब थोड़ा सा मतलब लूज से मतलब थोड़ा सा अजीब सा है, मतलब आवाज़ नहीं आती इसमें किसी भी तरीके की, ठीक है। तो ये है, अभी इस पर मैं इस वाले कीबोर्ड पे देखिए टाइपिंग करके आपको दिखाता हूँ और फिर बताता हूँ क्या स्पीड आ रही है इसकी। आपने देख ली इसमें तो मतलब पहली है गलती आपको दिख रही है, इस पर बताता हूँ इसमें क्या दिक्कत है और क्या इसकी खासियत है, ठीक है। दोस्तों अब इसकी हम टाइपिंग स्टार्ट करते हैं, तो इसको भी मैं बीच बीच में आपको रोक के दिखाऊंगा और कुछ भी ऐसा नहीं कि मतलब स्पीड बढ़ाने के लिए आपको गलत बता दूंगा, अभी भी दिखा सकता था इससे पहले, जो एक्चुअल है वही दिखा रहा हूँ, ठीक है। इसमें देखिए अभी भी देखिए गलती हो रही है क्योंकि आपके सामने टाइप कर रहा हूँ ऑनलाइन, ठीक है। बगल में आपको स्पीड दिख रही होगी, इसको भी मैं बीच बीच में रोकते रहूँगा, ठीक है। तो इस कीबोर्ड का जो रिजल्ट आएगा वो मैं अभी बताता हूँ आपको, बीच बीच में बताते रहूँगा और लास्ट में रिजल्ट दिखाऊंगा तो वो देखना, ठीक है। चलिए अब इसको पॉज कर रहा हूँ मैं। तो दोस्तों यहाँ पर 5 मिनट कंप्लीट हो चुके हैं, उसके बाद से मैंने आपके लिए चालू किया है। लाइक साइड में आपको स्पीड दिख रही होगी, अभी इसको मैं अभी रोक रहा हूँ और फिर अभी देखते हैं जब 1 मिनट बचेगा ना कंप्लीट होने पाओ पैसे तब देखेंगे करके। तो दोस्तों देखिए बस लास्ट पैसे बचा है। देखिए इसमें भी मैंने टाइम से पहले कर लिया बट उससे पहले नहीं किया क्योंकि वो नया कीबोर्ड ना तो दबाने में अच्छा लगता है, इसमें क्या थोड़ा बटन में थोड़ी मतलब मज़ा नहीं आता दबाने में तो, और थोड़ा आवाज़ भी नहीं करती सही से ना, तो इस चक्कर में अभी देखते हैं कि इसका रिजल्ट क्या आता है। तो ये कंप्लीट हो गया, बस 482 टोटल वर्ड है, ठीक है। तो देखिए 482 का 24 माफ होंगी तो 35 गलती हुई है टोटल में, दिख रहा है ना आपको 35, तो 24 माफ हो जाएंगी और उसके बाद 6 और 5, 6 और 5 11, यानी कि 11 इंटू 10 110 वर्ड कटेंगे 480 में से, यानी 10 गए तो 70 और 370, यानी कि ये निकल जाएगी, ठीक है। तो 92 एक्यूरेसी है, फिर भी निकल गई। और इसमें भी कम से कम मान के चलो 10 से 15 गलती एक्स्ट्रा हुई है क्योंकि वीडियो बनाते समय आपको बताना और फिर बीच बीच में हट जाता है, अभी बीच में ये रुक भी गया था वीडियो तो फिर कंसंट्रेशन हट गया, वहाँ से स्पीड भी गिर गई उस चक्कर में, ठीक है। तो 10-15 उसका एक्स्ट्रा, चलो 10 तो मान के चलिए, आप नहीं भी माने तब भी ठीक है, ये मतलब हो गया, ठीक है ये वाला। चलिए तो ये कीवर्ड था, अभी तीनों का बताऊंगा कि कौन सा कीवर्ड बेस्ट है, ठीक है। तो इसको भी मैं साइड में रख देता हूँ और इसके बाद इसको साइड में रखते हैं, इसके बाद उठाते हैं ये वाला जो सबसे खतरनाक है। देखिए ये वाला खतरनाक, थोड़ा पीछे लेते हैं, देखिए ये दिख रहा है आपको कितना बड़ा है, मतलब उन दोनों से तो बहुत बड़ा और है भी काफ़ी, ठीक है। और ये पुराना वाला है, मतलब पुराने वर्जन का कीबोर्ड है, मतलब बहुत शानदार कीबोर्ड है, इसमें बटन दबाने में आवाज़ आती है, इसके फिर भी बटन क्या टाइट हो गए, जो नया होता है ना और भी आवाज़ आती है, इसमें आवाज़ तो आती है पर बटन थोड़े टाइट है, फिर भी आपको करके दिखाता हूँ इससे क्या स्पीड आती है और क्या रिजल्ट इससे निकल के आता है। और ये बिल्कुल एक्जैक्ट कीबोर्ड है जो आपको वहाँ पर टाइपिंग में मिलेगा, ठीक है ऐसा ही। चलिए तो चलिए दोस्तों इस वाले कीबोर्ड से टाइपिंग स्टार्ट करते हैं, बीच बीच में रोकते रहूँगा, ठीक है। इससे क्या मज़ा आता है, अलग ही आवाज़ आती है इसमें, आपको सुनाई दे रही होगी शायद, देख लेना। और यही इसी प्रकार का कीबोर्ड आपको वहाँ पर मिलेगा, ठीक है। अभी मैं इसको रोक रहा हूँ, बीच बीच में आपको मैं चीज़ें दिखाते रहूँगा किस तरीके से चल रही है, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए आपको स्पीड दिख रही होगी कितनी है, ठीक है ना, क्योंकि कीबोर्ड का फर्क पड़ता है और अभी गिर सकती है अभी, हालांकि क्योंकि मैं आपसे बात भी कर रहा हूँ टाइपिंग कर रहा हूँ, ठीक है। तो आपको वहाँ पर देखिए दिख रहा हुआ है ना, ये देखिए मतलब बोलते बोलते टाइप करो ना तो फिर कुछ गलती होती रहती है, बाकी अकेले में शांति से टाइप करो तो सही चलता है। तो आपको स्पीड दिख रही होगी, आवाज़ सुन सकते हैं कीबोर्ड की कितनी शानदार आ रही है, ठीक है। तो देखिए अब मैं नीचे कर रहा हूँ, 56 अभी चल रही थी मेरी, तो ट्रुथ तक हो गया था अपना, यहाँ से याद रखना पड़ता है, ठीक है। आप वो देख सकते हैं आवाज़ कितनी मतलब आ रही है, ठीक है। और स्पीड आपको दिख रही होगी, ठीक है। मैं फिर से पॉज कर रहा हूँ, लास्ट में हम देखेंगे, ठीक है, क्योंकि तो देखिए दोस्तों बस लास्ट कुछ बचा है अपना, तो कर रहे हैं, लास्ट लाइन रह गई है।
तो ये हो गया अपना कंप्लीट। देखिए 54 सेकंड अभी भी बचे हुए हैं इसमें, आपको दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। और वर्ड हुए मेरे 482। तो देखिए दोस्तों इस वाले में देखिए गलती ज़्यादा हुई है इसमें, इस वाले में 35 हुई थी इंटेक्स वाले में, और जो अभी है मेरे पास कंपनी तो PCS है, पर ये वाला कीबोर्ड ही आपको मिलेगा जहाँ तक है, इसी तरीके का लेआउट होगा उसका, ठीक है। आपको दिख रहा होगा, अभी दिखाता हूँ टोटल। तो इसमें 40 गलती है, वही 480 वर्ड है, तो 24 मार्क हो जाएगा, और इतना बचेगा आपका 16 बचेगा, है ना। 160 कटेगा, फिर भी 160 अगर मैं 480 में से घटाता हूँ तो वो फिर भी मेरी स्पीड बरकरार है, ठीक है, मतलब पास हो जाऊँगा। तो ये बाकी इसमें गलती जो होती है ना इस चक्कर में होती है, क्योंकि इसके क्या थोड़े बटन हार्ड है, थोड़ा तेज दबाना पड़ता है, तो इस चक्कर में कोई भी बटन क्या दबता नहीं कभी कभी, तो इस चक्कर में हो जाती है। बाकी इससे मैं रेगुलर प्रैक्टिस कर रहा था, थोड़ा जूम कम करते हैं, ठीक है। अब आपको दिख रहा होगा, चलिए मैं सामने आ जाता हूँ, एक सेकंड रुकिए, इससे आपको क्या समझ में आएगा। अब दिख रहा होगा आपको, ठीक है। तो ये वाला कीबोर्ड है इंटेक्स का जो आपको दिख रहा होगा, इससे मैं टाइपिंग करता हूँ, ठीक है। ये थोड़ा मतलब फ्लैट्स टाइप का, थोड़ा अच्छा नहीं, मतलब थोड़ा मतलब बटन वगैरह ठीक ठाक है इसके, है ना। और मैं इसी से करता हूँ रेगुलर, तो इस पर स्पीड क्या बन गई, हाथ सेट हो गया। बाकी जो आपको ये नया वाला है, ये तो छोटा सा है, वो तो मैंने एक जल्दी में खरीद लिया था, इस पर भी मैं टाइपिंग कर रहा हूँ क्योंकि हाथ क्या सेट हो जाएगा, अगर कोई सा भी कीबोर्ड देता है तो उसके लिए मैंने इसको निकाला। बाकी ये सफिशिएंट नहीं है आपके लिए, क्योंकि इसमें शिफ्ट वगैरह बहुत छोटे हैं, और यहाँ पर एक अलग से बटन है, और यहाँ पर ये सिस्टम अलग है, ठीक है। तो इसको आप नहीं लेना, ये तो मैं बस एक्स्ट्रा टाइपिंग के लिए। और जो ये वाला कीबोर्ड है इस टाइप का, और ये इस टाइप का ही आपको कीबोर्ड वहाँ पर देखने को मिलेगा, लेआउट बिल्कुल उठे हुए बटन होंगे इतने टाइप के। इसके देखिए थोड़े फ्लैट है, इसमें देखिए इसके कितने फ्लैट है, ठीक है, आपको दिख रहा हुआ है, और इसके देखिए कितने उठे हुए हैं, देखिए आपको कितने बड़े बड़े बटन दिख रहे होंगे आपको, है ना। तो ये इसी टाइप का मिलेगा, बिल्कुल दूर दूर सारी चीज़ें होंगी और बटन होंगे, और आवाज़ भी आ रही होगी इसकी, ठीक है, बढ़िया सी आवाज़ आ रही है। बट इसके क्या थोड़े टाइट है, पुराना कीबोर्ड बहुत ज़्यादा, तो थोड़े टाइट दबते, बाकी नया हुआ ना तो अलग ही आवाज़ आती है कड़कड़ की। तो इसी तरीके का आपको मिलेगा। और जो रिजल्ट सबसे बेहतर मिला है वो इन दोनों से ही मिला है, हालांकि उससे मिलता है वो आपके सामने गलती हुई थी, और बाकी बट उसमें क्या शिफ्ट का दिक्कत है, तो मैं तो उस ऐसे ही हाथ के लिए चालू करता हूँ। बाकी ये कीबोर्ड तो मेरा परमानेंट है, तो इसी से करता हूँ। और ये मैं दोस्त से मांग के लेके आया था स्पेशली NTPC के लिए, क्योंकि इसी टाइप का कीबोर्ड मिलेगा और बटन उठे हुए होंगे, हो सकता है फ्लैट वाला मिल जाए, क्योंकि वो फिर वो वाला मिलेगा आपको जो लैपटॉप पर बटन होते हैं ना आपके बिल्कुल फ्लैट, वो भी मिल सकता है, क्योंकि वो भी एक इंस्टीट्यूट में मैंने देखा था, वहाँ पर टाइपिंग भी होती है, ठीक है। भोपाल जो उनसे होंगे जो CPCT करते हैं ग्वालियर से, तो वहाँ पर जो कीबोर्ड है वो फ्लैट वाले भी मिल जाए कभी कभी, तो वो तो बिल्कुल ही फ्लैट होते हैं, बिल्कुल लैपटॉप वाले वो भी मिल सकता है, बट ज़्यादातर चांस है कि आपको ये वाला कीबोर्ड मिलेगा, ठीक है। इसी टाइप का बिल्कुल उठे हुए बटन और आवाज़ आ रही होगी अलग ही कड़कड़। और मैं एक बार मेरा एग्जाम था उसमें गया था, तो इसी टाइप का मिला था, डेल का था, हालांकि वो बिल्कुल यही था, बिल्कुल कीबोर्ड लिया, ठीक है। तो इस टाइप का अगर कीबोर्ड है तो आप यूज़ कर लीजिए। बाकी किसी दोस्त के पास मिल जाता है ना, कोई दोस्त है आपका, तो उससे आप ले सकते हैं उधार, या किसी से ही मतलब दुकान वाले से लेके एक मतलब 8-5-6 दिन के लिए चाहिए, तो उस पर क्या हाथ सेट हो जाएगा आपका सही, ठीक है। बाकी इससे तो मैं रेगुलर करता हूँ, तो इससे हाथ सेट हो गया, और इससे भी मेरी टाइपिंग कर ली। अगर मैं कल तीनों से एक बार तीनों का एक टाइपिंग और करूँगा, ठीक है। अभी लाइव कर रहा हूँ तो दिक्कत है, टाइपिंग करूँगा और रिजल्ट दिखाऊंगा आपको कि किस तरीके से क्या चीज़ हो रही है, किसका बेटर रिजल्ट है और क्या इंप्रूवमेंट देखने को मिली है, ठीक है। तो इतना ही रखते हैं। बाकी जो आपका अभी देखिए वेबसाइट मैंने खोल के रखी थी, एक सेकंड रुकिए, जो आपका RRB भोपाल का जोन है ना, वो मतलब जो आपका टाइपिंग का NTPC का एडमिट कार्ड आने वाला है, तो अभी तक यहाँ पर देखिए कोई भी वो अभी अपडेट नहीं मिली है, यहाँ पर भी कोई अपडेट नहीं है। और अगर भोपाल वाले पे जाएंगे आप, तो यहाँ पर भी देखिए कोई अपडेट नहीं मिलती, 31 की है। तो जो आपकी अपडेट आएगी ना इसमें एडमिट कार्ड वाली, तो उसमें सारी चीज़ें दे रखी होंगी कि वर्ड हाईलाइट होगा नहीं होगा, सारी चीज़ें दे रखी होंगी, जैसे ही आगे मैं बता दूंगा। तो उसके लिए चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, और ठीक है। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना। ये सारे तीनों कीबोर्ड थे हमारे, ठीक है, जो कि आपके सामने है। बाकी वीडियो अच्छा लगा हो लाइक कर देना, चैनल पर नए सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।